Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back door bigger day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों आज हम बात करेंगे वॉशिंग मशीन में जो ड्रेन की प्रॉब्लम आती है उसके बारे में। दोस्तों आपने देखा होगा या तो पानी आपका ड्रेन होता नहीं है या फिर उसमें पानी अपने आप निकल जाता है। और दोस्तों आपने देखा होगा कि स्पिन के अंदर भी हमारे उस पर कोई कपड़ा चला लग जाता है और उसको घूमने में दिक्कत करता है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा किस तरह आप इसको घर पर ही सही कर सकते हैं बिना मैकेनिक के, बिना कोई इलेक्ट्रिशियन की मदद के। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम पेचकस की मदद से इसको यहाँ से खोल लेंगे। तो दोस्तों इसमें पेच नहीं है, खाली लॉक लगे हुए हैं ढक्कन में। इन ढक्कनों को हम थोड़ा सा नीचे दबाकर खींचेंगे तो ये आसानी से खुल जाएगा। खुलने के बाद दोस्तों आप ये देख सकते हैं सामने ये पेच लगे हुए हैं, ये पेच हमको खोलने हैं। उससे पहले हमको इसकी बेल्ट को हटाना है, ये बेल्ट को बाहर निकालना है। इसमें एक छोटा सा लॉक लगा हुआ है, इसको घुमाकर आप निकाल सकते हैं। मैं अभी इसके पेच खोलूँगा और ये 4 पेच जो इसमें लगे हुए हैं इनको खोलने के बाद दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह आप इसको सही कर सकते हैं। दोस्तों पेच खोलते हैं और पेच खोलने के बाद दोस्तों आपको मैं दिखाऊंगा किस तरह इसमें कचरा फंस जाता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आपको आती है। दोस्तों या तो आपके इसमें पानी बहुत ज़्यादा बहता रहता है या फिर पानी निकलता ही नहीं है। दोस्तों ये सारे चारों पेच खोलकर इसमें लॉक लगे हुए हैं। ये पेच तो हमारे खुल गए। अब ये लॉक इस तरह दबाकर आप इनको बाहर खींच लेंगे। ये बाहर आ गया और देखिए दोस्तों इसमें कचरा फंसा हुआ था जिसके कारण इसमें पानी नहीं रुक रहा था। और अब इसको हम साफ कर वापस सेट कर देंगे। और अंदर भी इसमें दोस्तों भी दिखाता हूँ आपको कितना कचरा फंसा हुआ है। आप देख सकते हैं इसमें कितना कचरा फंसा हुआ है। दोस्तों इसमें ये कचरा फंस जाता है काफ़ी टाइम बाद, मतलब हम यूज करते रहते हैं तो इसमें हल्का हल्का कचरा करके काफ़ी सारा जम जाता है। इसमें हम इसको इस तरह साफ़ कर सकते हैं या फिर आप इसमें हल्का फुल्का एसिड डालकर और थोड़ी देर छोड़ दें, उससे भी ये साफ़ हो जाता है। और दोस्तों कई बार जब स्पिन हमारी आवाज़ करती है या फिर वो वाइब्रेशन करती है या फिर इसमें भी कई बार पानी नहीं निकलता, तो दोस्तों इसमें भी कोई छोटा मोटा कपड़ा साइड में चला जाता है स्पिन करते वक्त, जिससे ये प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों इस तरह आपने ये खोल लिया ढक्कन और यहाँ से इसमें हाथ चलाकर नीचे देख ले, कोई कपड़ा इसमें शायद पड़ा हुआ था। हमने ये कपड़ा इस तरह यहाँ से निकाल दिया। निकालने के बाद दोस्तों इसमें हल्का सा एसिड आपको साइड में डालना। दोस्तों देखें यहाँ पर मैं कितना एसिड डाल रहा हूँ, आपको उतना ही एसिड डालना है। इसमें पहले साइड में डाल दें हल्का हल्का सा। और दोस्तों इसमें जो इसकी स्मेल आती है वो बहुत ख़तरनाक होती है। दोस्तों इसमें आप मुंह पर कपड़ा बांध ले और बिल्कुल आगे इसके मुंह ना रखें, जिससे आपके माइंड में भी ये चढ़ जाता है, जिससे आपको बहुत परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों इस तरह आप इसमें ऐसे डाल देंगे और कुछ देर के लिए छोड़ देंगे, 5 या 7 मिनट के लिए इसको छोड़ दें आप। और फिर आप इसमें ऊपर से पानी डालेंगे तो ये जो खार इसमें जमा हुआ था और सारी गंदगी बाहर निकल जाएगी। दोस्तों इस तरह आप इसको कर सकते हैं। दोस्तों कुछ दिन में आप अगर इस तरह इसमें एसिड हल्का हल्का डालते हैं तो आपकी सारी इसमें कभी खार नहीं जमेगी। दोस्तों फिर उसके ऊपर से हमको पानी डाल देना है। ये देखें जो इसकी खार थी सारी हट चुकी है, हल्की फुल्की खार इसमें बचा है। और फिर आप इसको थोड़ा सा प्रेस करके लगा सकते हैं।
और ये पानी डाल के साफ हो जाएगा। और इसको थोड़ा सा आप दबाकर, हल्का सा हाथ से दबाएंगे तो प्रेस करेंगे तो ये वापस से लग जाएगा। इसके बाद हमको थोड़ा सा एसिड लेना है और एसिड को हमको कपड़े में इसको डाल देंगे कपड़े के ऊपर, और प्लास की मदद से हम इसको इसके अंदर डालेंगे। दोस्तों देखें, अभी थोड़ा सा एसिड में इसको हमने भिगोया और इसको अच्छी तरह हम कपड़े को भिगोकर इसके अंदर डाल देंगे जहाँ पर बैलून लगता है, और इसको हल्का सा घुमा देंगे। दोस्तों आप इसको थोड़ी देर इसमें छोड़ भी सकते हैं, जिससे कुछ देर बाद आपका जो खार इसके अंदर जमा हुआ था वो हट जाएगा। देखें कुछ देर में सारा खार हट जाएगा। या फिर आप इसको यहाँ इसके अंदर छोड़ भी सकते हैं, जिससे ये खार हट जाएगा। और थोड़ा दोस्तों इसमें सावधानी आपको बरतना है। इस तरह साफ करते रहें और दोस्तों ध्यान रखें हाथ पर ये तेजाब ना फैले और ना लगे। तो दोस्तों इसको सावधानी से करें और थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल आपका साफ़ हो जाएगा। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये बिल्कुल साफ़ हो चुका है। कुछ देर इसमें आप इसको छोड़ भी सकते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी सारी इसकी गंदगी हट चुकी है। जो हम वैसे मेहनत करते हैं उससे ये आसानी से एसिड से हट जाती है। तो दोस्तों फिर इसके अंदर आप पानी डालकर इसको यहाँ पर बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं। ये देखें काफ़ी ये साफ़ हो चुका है, पहले बहुत इसमें अंदर गंदगी थी। और दोस्तों अब इसको आपको सेट करना है। सेट ये इस तरह होगा। दोस्तों पहले इसमें स्प्रिंग लगाएंगे यहाँ पर, और जैसे हमने खोला था उसी तरीके से आपको ये फिट कर देना है। इस तरह इसमें निकाल लेंगे, और जैसे ही हमने इसको बिल्कुल खोला था उसी तरीके से हमको फिट करना है स्प्रिंग लगाकर, और ये बाहर आ जाएगी इसका। और बिल्कुल एग्जैक्ट इसके जो लॉक हमने हटाए थे। और दोस्तों यहाँ भी आप देख लें हल्की फुल्की खार जो किनारों पे जमी हुई है उसको ज़रूर हटाएं, नहीं तो इससे क्या होता है कि हल्का हल्का आपका पानी रिसता रहता है, जिससे आपको जो वाश टब है सारा पानी का खाली हो जाता है। इस तरह हम इसको लगा देंगे। दोस्तों ये लॉक आपको सेट करने होते हैं जिस तरह आपने खोला था, और इनको हम बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा साइड में दबाकर, हल्का सा ऊपर की तरफ दबाकर, और इस तरह हम इसको लगा देंगे। ये लग चुका है। और लगने के बाद दोस्तों इसमें जो हमने 4 पेच खोले थे उन चारों पेचों को उसी तरीके से टाइट कस देना है, जिससे ये लीक ना हो। ये कस दिया, और एक एक करके हम इसके चारों पेच कस देंगे। दोस्तों आपको अगर कोई और भी प्रॉब्लम वॉशिंग मशीन का समझना है तो कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। मैं आपको उसी तरह की वीडियो बनाकर दूंगा, जिससे आप कोई भी प्रॉब्लम हो आसानी से ठीक कर सकते हैं। ये इसकी हम बेल्ट को इसमें लगा देंगे इस तरीके से, और ये आपका रेडी हो चुका है। तो आप इस तरह इसको सही कर सकते हैं। और फिर आप इसका पीछे का कवर लगा दीजिए। ये आपकी वॉशिंग मशीन में जो ड्रेन की प्रॉब्लम है बिल्कुल एग्जैक्ट सॉल्व हो जाएगी, और आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। तो दोस्तों आपने देखा कमेंट किस में तरह हमको हमने जरूर स्पिन बताएं की प्रॉब्लम आपको को ये आपको वीडियो सोल्व कैसा करके लगा। दिखाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।